दिलो, क्यों नहीं होती बल, तुझे धान काम काज की धो। उम्र हो गई है तेरी 70 पार, बिना मतलब का समेट रखा है तूने बांझी पुंगड़ी और घोर बौंड का कारोबार। तुह थे कितनी बार समझाना है कि तू ये बुढ़ापे की सियाणी छोड़ दे और चुपचाप हमारा दगड़ी परदेश चल दे। पर करना क्या है तुझे समझाकर इस बुढ़ापे में, अभी भी तुमने हबड़ा तबड़ी मचा रखी है, टक तेरी भी अमथ्य हो रखी है। पिताजी की नौकरी में कितनी ऐश है, शहर में घर है, सोसाइटी में स्टेटस है, कार है, माँ की स्पेशल स्कूटी है और हाथों में सबके सगत सगत स्मार्टफोन है। और एक तू है, इस जमाने में भी तेरे हाथों में चूड़ी दाथुड़ी है और ढांगी गोरू है, जिसके एक गिलास दूध के लिए तूने इतना बड़ा जंजाल कर रखा है। एक खंदवार मकान है जिसकी पठारी कभी भी रड़क सकती है, तेरे खुट्टों की फटी हुई एड़ी और तेरे उस छज्जा धुरपला में पड़ी दरार, दोनों को देखकर हमें बहुत शर्मिंदगी होती है। इसीलिए माँ कहती है कि तुझे हम दगड़ा में ले जाना पसंद नहीं करते, क्योंकि तेरी दादी की न तो भौन है न भाषा, बस दिन भर धान। और कितना होगा उन पुंगड़ों पर, अब तो वो भी बांझे पड़ने लग गए। दादी अक्सर माँ को कहते हुए सुना है, बल इस बुढ़ी को तो जूरा भी हर्ज गया होगा, कमर बांगी लाठी जन हो गई, पर इसकी जवानी अभी तक नहीं टूटी। सुधी मुदी की परमन पीड़ा हो गई है ये बुढ़ली हमारे लिए। पर डियर दादी लो, त्वे जंजी देर कोई न हो, तेरे परमन के बाल गोभी के फूल की तरह सफेद हो गए हैं, पर तेरे वो पुंगड़े हरे भरे ही हैं। कुजाने क्या जादू है तेरे उन खरसाने हाथों में। मुझे आज भी याद है जब तू अपने घुगे में रखकर मुझे सगवाड़े में, पुंगड़े में, धारे मंगरे में अपने साथ साफे में बांध के ले जाती थी। तब तेरे पीठ में मेरा भार और मुंड में घास की गडुली रहती थी, पर तूने कभी आराम भी नहीं किया होगा कि मेरी कमर झसक गई। फिर क्यों उसके कमर में झसक पड़ गई जिसने तेरी कोख से जन्म लिया, जिसने तेरा दूध पिया, जिसको तूने पढ़ाया लिखाया, घास न्यार दूध कोदा झंगोरा बेचकर बड़ा साफ बनाया, किस बात के लिए? तेरी ममता में वो ताकत क्यों नहीं है डियर दादी जो एक बुआरी के प्यार में है? आखिर उस बुआरी को भी जरा सी ये समझ नहीं आई कि उसका भी लड़का व लड़की बड़े होंगे, तब क्या होगा? तुझे तो गांव में सब देख लेते हैं, तेरा हाल चाल सुख दुख पूछते हैं, पर तेरे कलेजे के टुकड़े और उसकी माई लाइफ माई वाइफ व माई बेटर हाफ कहने वाले को इस शहर में कौन देखेगा? आखिर मेरा भी ब्याह होगा, मेरी बुहारी भी स्वाणी होगी, अब मैं क्या बोलूं? डियर दादी लो, जिसने तेरा दूध पिया वही तेरा नहीं हो पाया। तो मैंने भी शहर में रह के अलाना फलाना कंपनियों के दूध को कॉर्नलेक्स में मिलाकर पिया है, तो फिर भी माँ थी, मेरे तो ये मॉम डैड हैं, भला मैं भी कैसे अपनी मॉम और डैड का लड़िया हो सकता हूँ जिनकी ममता पहले ही पिघल गई होगी। बस आखिर मैं यही कहूंगा, तेरे करम, तेरे पुंगड़े, तेरी रिश्तेदारी गांव वालों ने देख ली, इनके कर्म ये दुई गज की पुरानी पुंगड़ी देखेगी। तुम्हारी खुद अब कहते नीलगिरी, तुम खुदे ना जा खुदे लिया तुम खुदे ना जा खुदे लिया। वक्त बॉडी का जरूर आन, जैन जन बोई वैन वो निलौन, एक दिन वक्त इन जरूर आलू जब यू शहर पहाड़ मापरी विपता सुनालू, और फिर खिन्न भेगते रुष्ट भेगते वो पहाड़ मुख मोड़ी थे फुंड चल जालू। औलाद च मेरी ते पर सदा मेरु आशीर्वाद रे, ते के देश वाली कुड़ी पुंगड़ी सदा आबाद रे। घर बोले दे मेरा गाँव का देवता, देणु है जय मेरा गाँव का देवता।